ट्रैकर की तरफ से आज हम हसन थंब में हैं। हसन थंब जो है वो पीर पंजाल एरिया में एक जगह है, खूबसूरत सी जगह। वहाँ एक पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं और मेरे साथ टूरिज़्म डिपार्टमेंट की तरफ से गौहर वानी साहब हैं। तो ये बड़ा जम्मू प्रोविंस को ये एक्सप्लोर कर रहे हैं मेरे साथ। और मेरे साथ राबिया जी हैं। राबिया जी जो है ये यूट्यूब पे काम करती हैं, राजौरी से हैं। और मैं तो इनको शेरनी कहूँगा क्योंकि शेरनी की तरह हैं ये। और मेरे साथ हमारे कैमरामैन रवि जी हैं, जम्मू से हैं। और कासम जी हैं, कासम चौधरी जी। तो हम बहुत ही ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं और लोगों के लिए हमारा ये मैसेज है कि अपने जम्मू प्रोविंस को एक्सप्लोर करें। हमारे पास भी खजाने हैं, खूबसूरत जगह हैं। ये बर्फ़ से लिपटे हुए पहाड़ आप यहाँ देखें और ये पेड़ अगर दिखा दें आप, और ये ऊपर पेड़ देखें, इसको हम तुंग का पेड़ बोलते हैं। लेकिन फिर आपको कॉपीराइट लगेगा। यहाँ पे नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के हम मोबाइल देखें एक पेड़ के नीचे। आज का कासिम जी मैं आपको बताऊं कि बड़ा ही मैं बयान नहीं कर सकता, इतना हमने सोचा नहीं था कि इतना अच्छा हो जाएगा। क्योंकि हमने इस वक्त हम एक पेड़, इसे यहाँ के लोग तुंग बोलते हैं, तुंग के पेड़ के नीचे। और सर्दी उतनी ज़्यादा जनवरी में होती है। तो अब देखें हमने अलाव जलाया हुआ है और साथ में हमारा टेंट है इधर पीछे। और बड़े ही मतलब मैं बयान नहीं कर सकता कि हम कितना एंजॉय कर रहे हैं यहाँ। आप बताएं जरा, अपना एक्सपीरियंस बताएं। ओवरऑल ये मेरा सेकंड ट्रैकिंग है और जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है इस ट्रैकिंग में काफ़ी अच्छा रहा है। काफ़ी अच्छी कंपनी मिली है मुझे आप सबकी। इतना कंफर्टेबल आप सब ने मुझे महसूस कराया है कि मैं अकेली लड़की आप सबके साथ यहाँ तक पहुँची हूँ। और मैं चाहूँगी कि बहुत सारी लड़कियाँ आपसे जुड़ें और यहाँ तक पहुँचे, इन वादियों को एक्सप्लोर करें। शुक्रिया वानी साहब। गौर वानी साहब। हाँ, ये मेरा पहला ट्रिप है इस तरह का ट्रिप। और मुझे नहीं उम्मीद थी मैं इस हाइट पर, इस ऑल्टीट्यूड पर मैं जा सकता था। मगर थैंक मोइन जी, उन्होंने हिम्मत बढ़ाई और हम इस वक्त शायद मुझे लग रहा है 14,000 से आसपास की हाइट पर ही होंगे इस वक्त। और ये नाइट का टाइम है, शाम का टाइम है। और यहाँ पर अलाव जलाना, एक यहाँ पर जो नेचर के साथ हम इस वक्त ना पूरा जुल मिलना जिसे कहते हैं ना, पूरा मिल गए हैं। तो एक अलग ही मज़ा है यहाँ पर। इस टाइम में पूरा रात के 10 बजे हैं, ऑलमोस्ट 10 बजे में इस जंगल में जहाँ पर पूरी तरह से बर्फ़ की वादी है जिसे कहते हैं। तो इसमें एक नेचर के साथ हम हैं, एक अलग ही मज़ा है। अच्छा लगा यहाँ पे बहुत सारा। शुक्रिया। और आप बताएं, आप पहली बार टेंट में आए हो? मेरा सेकंड टाइम है। अच्छा, कासिम जी आप बताएं। आपकी तो बड़ी प्यारी आवाज़ थी और आपने मुझे कभी बताया नहीं। गुजरी आवाज़ मेरी पसंद आई आपको? बहुत अल्लाह की कसम, बहुत अच्छी आवाज़ कर रहे हैं यार। अब तो मैं आपको गुजरी गाने वाले बहुत अच्छी आवाज़ थी आपकी। सुंदर सुंदर गाने वाले। जब वो मेरी ये आवाज़ सुनेंगे ना तो हंसेंगे मुझे। दूसरा वन साहब, आज हमें भी हसन थंब में आके तो बहुत ही अच्छा, खासकर आप लोगों के साथ रह के ना तो बहुत अच्छा लगा हमें, बहुत ही अच्छा। तो ये हमारा टूर जो है एक सफल टूर रहा। हाँ, सक्सेसफुल रहा और ये हमें हमेशा याद रह सकते हैं। हाँ, ऐसे खर्च करके भी इस तरह के टूर नहीं इतना एंजॉय कर ही नहीं सकते हैं, मैं आपको जितना सच कह रहा हूँ। आज देखें हमने यहाँ